क्यों श्याम बाबू, पढ़ाई वढ़ाई कैसी चल रही तुम्हारी? बस बढ़िया फूफा जी। पिछले सेमेस्टर्स तो काफी अच्छे रहे, अब फाइनल्स के रिजल्ट का इंतजार हो रहा है। अब मार्क्स अच्छे तो फिर कुछ टॉप यूनिवर्सिटीज में मास्टर्स के लिए अप्लाई कर दूंगा। फिलहाल तो यही प्लान। अच्छा प्लान है, अच्छा प्लान है। लेकिन बेटा इतना पढ़ लिख कर करोगे क्या? आगे चलकर सेटल होकर घर ही तो संभालना है तुमने। और लगाना, हमें भी लगता है।